सेवा इंटरनेशनल टीम के सभी पदाधिकारी और कार्यकर्ता बंधु भगिनी, डॉक्टर सोनल जी, डॉक्टर विनय शास्त्रबुद्धे जी, यहाँ उपस्थित सभी महानुभाव बहनों और भाइयों, सच कहना है तो सेवा के बारे में बोलना नहीं चाहिए, करना चाहिए, इतना ही इस संदर्भ में कहने से काफ़ी हो जाएगा, पर्याप्त हो जाएगा। इट्स एनफ टू से दैट सेवा इज नॉट अ थिंग दैट इज वर्बल मैसेज, बट सेवा हैज टू बी एग्जिबिटेड इन एक्शन। लेकिन मुझे कहा है कुछ बोलो। सेवा इंटरनेशनल ने अपने साहित्य में यही कहा है, इन द फ्लायर दे हैव सेड द सेवा इंटरनेशनल एम इज टू हेल्प क्रिएट अ हार्मोनियस वर्ल्ड वेयर एवरीवन इज हैप्पी हेल्दी एंड डेवलप्स टू हिज फुल पोटेंशियल एंड लिव्स इन सिंक विथ नेचर। जब श्याम जी और श्रीनाथ जी दोनों भारत के और उदाहरण के लिए अमेरिका के यहाँ सेवा इंटरनेशनल के अद्भुत दैवी कार्य को उन्होंने जब बताया तो हम में से हर एक के मन के अंदर जो भावनाएं प्रस्फुटित हुई होगी उसी का अनुभव मैंने भी किया। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु, दैट हैज बीन द मैसेज ऑफ दिस लैंड। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। नो वन शुड एक्सपीरियंस एनी सॉर्ट ऑफ मिजरी इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड। That has been the dream, that has been the aspiration, the ambition of this land from times immemorial. Nar seva, Narayan seva, Manav seva, Madhav seva, service to humanity is service to divine. That is the motto of Sewa International, which has been the clarion call of this culture, this civilization. Seva is not just charity, just philanthropy. Seva is help build life. Seva is not a charity born out of sympathy, but it is a duty. It is sharing. It is to experience the joy of giving. मैं सोच रहा था सेवा क्या है, ये तो हम बता सकते हैं, सेवा कैसे हैं, 200 प्रकार के प्रोजेक्ट से ये सब प्रकार कर सकते हैं, और भी कुछ हो सकते हैं। व्हेन देयर इज नेचुरल कैलामिटी वन हैज टू रश for the rescue work, for the relief work, and later on for the rehabilitation work, which Sewa International volunteers have been successfully doing in different parts of the world. Apart from the natural calamities like flood, the earthquake, and others, help build life of human beings without compromising on the ecological side, without disturbing, destroying nature. तो ये करना है तो इसके लिए एक दृष्टि चाहिए, एक अप्रोच चाहिए, एक वर्ल्ड व्यू चाहिए। तो इसलिए उस प्रकार के सेवा कार्य भारत की जो परंपरा है उस परंपरा को ध्यान में रखते हुए
मानवता की सेवा, सृष्टि की रक्षा करते हुए समग्र जीवियों की सेवा करना है। तो इसलिए सेवा क्यों करना चाहिए, हमें उससे आत्मसंतुष्टि मिलती है, बिकॉज वी गेट द सेटिस्फैक्शन, द जॉय ऑफ गिविंग, सर्विंग अदर्स डेफिनेटली इलिवेट्स अस, एनोबल्स अस। बट आई फील आत्मवत् सर्वभूतेषु, इन कनाडा देयर इज अ ट्रिपलेट ऑफ सर्वज्ञ एंड देयर आर कपलेट्स ऑफ दोहा इन डिफरेंट लैंग्वेजेस, ट्रिपलेट्स आर ऑल्सो देयर। ಅನ್ನವನ್ನು ಇಕ್ಕುವುದು, ನನ್ನಿಯನ್ನು ನುಡಿಯುವುದು, ತನ್ನಂತೆ ಪರರ ಬಗದೊಡೆ ಕೈಲಾಸ ಭಿನ್ನಾಣ ಬಕ್ಕು ಸರ್ವಜ್ಞ. ದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಸೇಸ್ ಹಿಯರ್, ಗಿವಿಂಗ್ ಫುಡ್ ಟು ಅದರ್ಸ್, ಟು ಸ್ಪೀಕ್ ಟ್ರೂತ್, ಆ್ಯಂಡ್ ಅಬೌ ಆಲ್ ಟು ಫೀಲ್ ದಟ್ ಅದರ್ಸ್ ಆರ್ ಆಲ್ಸೋ ಲೈಕ್ ಯು. ಡಿಫ್ರೆಂಟ್ ಕಲ್ಚರ್ಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಎಕ್ಸ್ಪ್ರೆಸ್ ದಿ ಸೇಮ್ ಥಿಂಗ್, ಡೂ ಆನ್ ಟು ಅದರ್ಸ್ ವಾಟ್ ಯು ಡೂ ಆನ್ ಟು ಯುವರ್ ಸೆಲ್ಫ್. ಆತ್ಮವತ್ ಸರ್ವಭೂತೇಶು, ವೈ ವೆನ್ ವಿ ಸಿ ಎ ಮಿಸರಿ ವಿ ಫೀಲ್ ದಟ್ ಪೈನ್, ವೈ ಇಟ್ ಹರ್ಟ್ಸ್ ಅಸ್? ಇಟ್ ಹರ್ಟ್ಸ್ ಅಸ್ ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ಫೀಲ್ ದಟ್ ಇಟ್ಸ್ ಮೀ ಆ್ಯಂಡ್ ನನ್ ಎಲ್ಸ್. ದ ಪೈನ್ that is being suffered by anyone, that pain is mine. So this feeling that atma was sarvabhuteshu, that's why when I do some seva, it is not that I am doing it for somebody else, I am doing it for my own self, because it is the same Almighty, the Divine, is present in me and in everyone else. So that is the feeling, the message that our great culture, the tradition has given us. It is to the credit of Swami Vivekananda in modern times, particularly in India, that he brought fourth, the concept of seva for suffering multitude of large country like India. He dreamt of establishing a mission, and the Ramakrishna mission is established. And Vivekananda said, him I call a Mahatman whose heart bleeds for the poor and the rest are dead. He roared, so long as the millions live in hunger and ignorance, I hold every man a traitor who, having been educated at their expense, pays not the least heed to them. He exhorted, he said, I worship that God whom the fools call the human being. मैं उस ईश्वर की आराधना करता हूं जिसे मूर्ख मनुष्य कहते हैं. तो मनुष्य के अंदर ईश्वर को देखने से जो भाव है, इसलिए सेवा अपने देश में, भारत में, या आराधना है, अर्चना है, प्रार्थना है, पूजा है. तो इसलिए डोंट प्रीच फिलॉसफी टू ए स्टार्विंग मैन, विवेकानंद अगेन. तो इस ये सेवा इंटरनेशनल ने जब भारत की इस दीर्घ और समृद्ध परंपरा जो है सेवा के, यहाँ के सेवा के, तो ऐसे हैं कि सीबी चक्रवर्ती ने एक चिड़िया को बचाने के लिए अपने शरीर के मांस को भी दे दिया. एक चिड़िया को बचाने था तो यह यहाँ के आदर्श है. तो इसलिए
सेवा एक छोटा सा स्मॉल टाइनी एक्ट ऑफ हेल्पिंग अदर्स टू रनिंग ए मूवमेंट लाइक सेवा इंटरनेशनल वर्ल्ड वाइड इन सो मेनी कंट्रीज थ्रू हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ वॉलंटियर्स इन स्कोर्स ऑफ प्रोजेक्ट्स सो दैट्स व्हाई In modern times, Sewa is not charity and philosophy, but it is also an instrument for the development and make people to become self-reliant, make people's life to be enjoyable, make it more enjoyable, but without disturbing nature. Without exploiting anybody, ये जो balance रखना है संतुलन को तो इसलिए सेवा के कार्य में मानव अनुकंपा है लेकिन सृष्टि के प्रति जिम्मेवारी है जीवन के प्रति प्रेम है और अपने स्वयं के प्रति कर्तव्य भाव है इसी को भिन्न भिन्न प्रकार से करने का जो प्रयास हुआ है इसमें जैसे अभी हमने देखा सेवा इंटरनेशनल ने फंड राइजिंग करना हेल्प बिल्डिंग रिहैबिलिटेशन के लिए व्यवस्था करना इतना ही नहीं वॉलंटियर ट्रेनिंग नेटवर्किंग डॉक्यूमेंटेशन सपोर्टिंग वॉलंटियरिज्म ऐसे सेवा के भिन्न भिन्न डायमेंशंस में भी सेवा कार्य के इस महान अभियान को विकसित करने का एक प्रयास किया है भारत के हर पंथ संप्रदाय ने यहाँ के सब महापुरुषों ने सेवा के बारे में आग्रहपूर्वक कहा है महात्मा बुद्ध के करुणा के जो आग्रह हैं वह संवेदना से स्पंदन से जन्मी भाव है दूसरों के लिए सेवा करना चाहिए यह वर्ष गुरु नानक जी के 550वें प्रकाश वर्ष है संत गुरु नानक देव ने तीन बातें बताई नाम जप कर्म कर बट खाओ बांट कर खाना चाहिए You have to share with others, then consume. तो इसलिए उन्होंने इसको नाम जप के साथ यानी भगवान के नाम के जप के साथ इस एक्ट को जोड़ दिया दोनों समान हैं इसलिए नाम जप कर्म करो और बट खाओ ये जो उन्होंने नानक देव ने कहा तो मनुष्य मात्र में जीव मात्र में भूत दया के साथ सेवा करने का विचार था सेवा इंटरनेशनल केवल सेवा लेने वाले लोगों को ही तैयार करना ऐसे नहीं सेवित लोग सेवक बने देने वाले देते रहें लेने वाले ले तो रहें लेकिन लेते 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 वो देने वाले बने यही है द हैंड्स दैट रिसीव ऑल्सो शुड बी capable enough, strong enough to serve others. तो यही इस उद्देश्य से सेवा इंटरनेशनल के यह कार्य चलता है इस कार्य में जो राजा रंतिदेव ने कहा था न स्वर्गम ना पुनर्भवम ये जो न तो हम कामये राज्यम न स्वर्गम ना पुनर्भवम कामये दुख तप्ता नाम प्राणिनाम अर्तिनाशनम मुझे स्वर्ग नहीं चाहिए राज्य नहीं चाहिए मुझे मोक्ष नहीं चाहिए लेकिन मुझे दुख तप्त लोगों के दुख नाश करने के लिए मैं आगे बढ़ूं यही राजा रंतिदेव ने कहा था इसे हम सुनते हैं हम ये गीत गाते हैं सेवा है यज्ञ कुंड समिदा सम हम जले ध्येय महासागर में सरित रूप हम बहे नमस्कार